मेरा नाम गुलाम महमूद है, डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी का रहने वाला हूँ। फौजी फाउंडेशन ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट में मैंने हैवी ट्रक ड्राइवर के लिए अप्लाई किया। उसके बाद इन्होंने हमें ट्रेनिंग करवाई, एक प्रोसेस से गुजारा, हमारे टेस्ट इंटरव्यू हुए एक मेरिट पे। उसके बाद हमें फौजी फाउंडेशन का जो कॉलेज है वहाँ पे हमें लैंग्वेज कोर्स करवाया गया और इस सारी प्रोसेस से गुजरने के बाद आज मुझे तमाम डॉक्यूमेंट जो मेरी रिक्वायरमेंट है ओवरसीज़ के लिए वो कंप्लीट करके दिए और मैं फौजी फाउंडेशन ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट का बहुत मशहूर